नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार सरकारी कनेक्शन यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज एक और नई वीडियो के साथ हम आए हैं सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल 2023 को लेकर। क्या आप लोगों को टाइपिंग की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए और टाइपिंग की तैयारी जिनको शुरू करनी चाहिए उनको क्या क्या करना चाहिए, वो आज हम इस वीडियो में दोस्तों जानने वाले हैं। तो अभी आपके जो एग्जाम्स हैं वो ऑन गोइंग है, आप सभी को पता होगा 11 मार्च तक आपके एग्जाम चलने वाले हैं। और पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपके आंसर की कब तक आएगी और आपका रिजल्ट कब तक आएगा, वो आप देख सकते हैं बटन में, वहां से जाकर आप इस वीडियो को चेक भी कर सकते हैं और देख सकते हैं, तब आप इस वीडियो पर आ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो जैसे कि पिछली वीडियो में आपने देखा ही होगा कि कब आपका आंसर की और रिजल्ट आने की संभावना है। बाकी एक बार फिर से बता दूं, आपका जो रिजल्ट है वो 15 अप्रैल तक आपकी वेबसाइट पर देखने के लिए मिल जाएगा। कब तक? 15 अप्रैल लास्ट डेट बता रहा हूं दोस्तों, 101% कह रहा हूं, 15 अप्रैल तक आपका रिजल्ट इसका अनाउंस कर दिया जाएगा। और आंसर की मैंने बताई थी आपको, जैसे कि आंसर की आपकी 13 से 17 मार्च के बीच में कभी भी यहाँ पर जारी की जा सकती है। अब बात है टाइपिंग हमें करनी चाहिए नहीं, या टाइपिंग की तैयारी हम करें या ना करें। भाई टाइपिंग के लेकर बहुत ज़्यादा बच्चों के मन में डाउट है, तो आपको एक बात बता दूँ, 15 अप्रैल तक आपका रिजल्ट जैसे कि आएगा, उसके 12 से 14 दिन बाद यानी 2 वीक्स के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट शुरू कर दिया जाएगा। रिजल्ट के 2 हफ्ते आने के बाद आपका टाइपिंग शुरू कर दिया जाएगा और आपके पास काफ़ी ज़्यादा कम टाइम बचेगा तैयारी करने का। इसलिए आपको एक सीधी सी बात बता दूं, अभी से आप अपनी 1-1 घंटा टाइपिंग के लिए डेली निकाल लें और 1-1 घंटे डेली आप प्रैक्टिस करें और इस टाइम को बढ़ाते जाएं। लगभग 2 से ढाई घंटे डेली प्रैक्टिस करें। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है भाई, तो आप किसी साइबर कैफे पर जाकर वहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। अन्यथा कुछ OTG केबल आती है, उसको आप अपने फ़ोन में लगा लीजिए कीबोर्ड लेकर, उसमें भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस तरीके से आप डेली प्रैक्टिस कीजिए टाइपिंग की, तभी आपका एग्जाम क्रैक हो पाएगा, क्योंकि टाइपिंग इस एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पर टाइपिंग को इस एग्जाम के लिए बताया गया दोस्तों। इसके लिए मैं कट ऑफ आपको बता दूंगा कि कितने मार्क्स पर आपको टाइपिंग की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो इसलिए इस वीडियो को देखने के साथ साथ पहले वाली वीडियो भी देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, तभी आपके पास ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन आएंगी। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाजत, जल्दी मुलाकात होगी दोस्तों ऐसी ही नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।